तो दोस्तों आज इस आदमी के बेटे का जन्मदिन होता है और यह आदमी भी आज बहुत खुश होता है और इसी खुशी में आज ये सभी के लिए वाटरमेलन वाली आइसक्रीम बनाने लगता है। पर ये कहता है कि आज वाली आइसक्रीम कोई ऐसी वैसी आइसक्रीम नहीं होगी, आज की आइसक्रीम थोड़ी हटके होगी और वह यह कहकर अपने काम में लग जाता है। पर इस आदमी की आइसक्रीम देखने से पहले अगर आप भी इसकी खुशी में शामिल होना चाहते हो तो वीडियो पे एक लाइक एंड सब्सक्राइब करके कमेंट में एक प्यारा सा हैप्पी बर्थडे का इमोजी भेज दो। तो अंत में यह बंदा इस आइसक्रीम को बना लेता है और सभी में फ्री में बांट देता है।